दुनिया का सबसे बड़ा टॉर्नेडो 2013 को यूएसए में आया था, जो इतना चौड़ा था कि पूरा का पूरा शहर निगल जाए। इस नेचर के गुस्से का नाम था एल नीनो टॉर्नेडो। सिर्फ 30 सेकंड में इस मॉन्स्टर की चौड़ाई 4.2 किलोमीटर हो गई थी, जैसे आसमान से आफत ने जमीन को लपेट लिया हो। और इसकी हवा की स्पीड थी 480 किलोमीटर पर आवर, यानी कि इतनी तेज हवा जो जंगल को मिनटों में प्लेन कर दे, पेड़ों को जड़ से उखाड़ दे, कार और ट्रक्स को उड़ाकर 100 मीटर दूर फेंक दे, यहाँ तक कि ट्रेन को भी पलट दे। इस टॉर्नेडो ने 150 स्क्वायर किलोमीटर के एरिया की शक्ल बिगाड़ दी थी। इसका लेवल F3 था, लेकिन कुछ जगहों पर इसने तबाही F5 लेवल की मचाई थी।